व्यूअर अस्सलाम वालेकुम। आपने मुझे ट्रीटमेंट करते हुए पहले भी कई वीडियोस में देखा होगा। अक्सर लोग मुझसे पूछते हैं, फ़ोन करके रब्ता करते हैं कि किस तरह से ये तरीक़ा इलाज क्या है। तो मैंने सोचा आज आपको मैं इसके ताल्लुक़ थोड़ा सा ब्रीफ करूँ। ये तरीक़ा इलाज पाकिस्तान में तो अभी नया है, लेकिन ये यूरोप साइड पे बहुत फेमस हो चुका है और उससे लोग बहुत इस्तेफ़ादा हासिल कर रहे हैं। लिहाजा आज बताता हूँ कि कायरोप्रैक्टिक क्या है। कायरोप्रैक्टिक ये है कि ये एक ऐसा इलाज है जिसमें ना आपको ऑपरेशन की ज़रूरत पड़ती है, ना किसी दवा की ज़रूरत पड़ती है और ये बहुत महफूज इलाज है। इस तरीक़ा इलाज में वो कॉमन अमराज तमाम, जैसे कि आपका गर्दन का दर्द है, कमर का दर्द है, बाजू में दर्द है, शियाटिका है, डिस्क स्लिप है, चक्कर का आना, बहुत सारे ऐसे कॉमन अमराज बहुत कम वक्त में सही हो जाते हैं। और इस तरीक़ा इलाज से किसी भी उम्र का मरीज फ़ायदा उठा सकता है। अमूमन दर्द आते क्यों है? असल में नाज़रीन, जब हम कुछ खाते पीते हैं, कुछ भी खाते पीते हैं, तो वो जिस्म में आके हमारा खून का हिस्सा बन जाता है और वो खून हमारे जिस्म के अंदर ट्रैवल करता है। ज़रूरत मुताबिक जहाँ उसे पहुँचना हो उतने मुताबिक पहुँच जाता है। लेकिन अगर उसमें कोई रुकावट आ जाए, वो उस रुकावट की वजह से हमारे जिस्म के अंदर मुख्तलिफ कैफियत पैदा होती हैं, जैसे सनसनाहट का आ जाना, सुन हो जाना, कहीं दर्द की शिकायत हो जाना। ये सब खून की रुकावट की वजह से होता है। अब इस रुकावट को इस तरीक़ा इलाज से, इस टेक्निक से बहुत जल्दी दूर किया जा सकता है। बाद लोग फ़ोन करके पूछते हैं एक दफ़ा के एडजस्टमेंट के बाद क्या ये मर्ज़ दोबारा भी हो सकता है? बात ये नाज़रीन, तकलीफ आती क्यों है? टिश्यूज़ का कमज़ोर हो जाना, ब्लड सर्कुलेशन प्रॉपर ना होना, हमें इनको कंट्रोल करना है। इसको हम कंट्रोल कैसे करें? इसके लिए ज़रूरी है रोज़मर्रा वर्जिश करना। हमें अपना रोज़मर्रा के कामों में वर्जिश को शामिल करना है, इसकी आदत डालनी है। जब हम इसको आदत बना लेंगे तो हम बहुत सारे अमराज से खुद ब खुद बचे रहेंगे। लिहाजा वर्जिश को आदत बनाइए और इन चीज़ों से महफूज रहिए। व्यूअर, मैंने एक छोटी सी कोशिश की है इस छोटे से क्लिप के अंदर कि इस टेक्निक मुतालिक आपको थोड़ा सा अपडेट करूँ कि आप इसको कितना समझ सकें। लिहाजा आप मुझसे रब्ता करके मुझे बताइए कि आप इसको कैसा जाना आपने। शुक्रिया। अल्लाह हाफ़िज़।